બાકી તો આગળ શું તો આમ કે ભાઈ વિકેટ દઈશ પાકિસ્તાન વાળું હોવાની વિકેટ લે એવું મોટી વસ્તુ છે બતાવ હું બતાવસ બાકી તો એક જ વિકેટ આવીશ બેટિંગ તો સારી કરે છે દરેક ઓવર નવ રન મારે છે દસ થઈ જાય અને એક જ વિકેટ આવી છે પણ જોઈએ શ્યામથી સારી બેટિંગ કરે હું અધુ બે બોલિંગ કરતો તો આવતા નહીં બે આવે બોલિંગ કરવા હાલ બોલિંગ તો સારું કરે પાંચ ટાઈમ બોલર છે જેમ દુબે છે ભાઈ એ રહે ને મેચ મતલબ જીત કે છે આપડે તમને ખબર જ છે ને હારી કરે ખરાબ કરે ફરક જ નહીં પડતો મેચ રમ મોજો બસ માં બસ ત્રીસ મેચ ત્રણ વિકેટો લઈ દીધો ભાઈ ની ઓવર વધ નહીં નાખી તો વિકેટ ના જ યાર પાંચ ટાઈમ મળે પાંચ ટાઈમ મળે નહીં બોલર આ ભાઈ યાર એમને મી છા તો ના ખાઈ દેવાનું મૂડ ઉપર વાળું છે મસ્ત મજાની વિકેટ આવી ગઈ છે કુલદીપ યાદવ ને જોરદાર વિકેટ લઈ લીધી સેમ આવે કેચ આઉટ કરીને કેચ પણ કોને પકડી जसप्रीत बुमराह ये देखो चलो भाई कुलदीप मिली अपनी बॉलिंग प्लेयर की फर्स्ट विकेट एंड भारत के लिए दूसरे विकेट मिल चुकी है तो देख सकते हो भाई भाई जैसे ही भाई वो प्लेयर आया डक पे आउट हो चुका है अक्षर पटेल बापू आया और भाई विकेट चटका लिया रिंकू सिंह जो भाई आज अपना फर्स्ट फाइनल मैच खेल रहा है उसने भाई बहुत अच्छे से कैच ले ली

मैन बैट्समैन के विकेट आई तो खुश होना तो बनता है तो पटेल को भाई एक के बाद एक विकेट आ रहे है। मैंने पहले ही बताया था चलो बापू आया और भाई वापस से अपने लास्ट ओवर में विकेट लेके गया देखो भाई कैच उलरा दिया और भाई संजू सैमसन विकेट कीपर ने भाई बहुत ही बढ़िया वाला कैच पसंद लिया कैच बड़ा आसान था लेकिन छूट जाता तो भाई सब लोग गाली देते तो भाई मुश्किल तो हर कैच होता है बाकी बापू ने भाई दूसरा विकेट लिया और भाई अपना भाई पांच विकेट यानी कि आधी टीम बाहर चली गई अभी ये ये तो भाई मैं ये फॉलो भरवा गया था ना ये फॉलो भाई थैली कंप्लीट भाई इनमें लीजिए पढ़ना हो क्या भाई ये जे साधन में डालवाना था मतलब रुक जा भाई शांति से बैठ जाओ भाई आप सबको पता होगा मैं बीच में भाई कुछ काम से गया था वो काम भाई जो भाई सामान था मतलब वो गलगोटे वो भाई एक साधन के अंदर भाई चढ़ाना है और भाई और कहीं भेजना है तो बनना का दम बनना ભણવાનું કોમ બાકીએ તો આપણું ગુજરાતી બોલવાથી હિન્દી મોટો થતા હોય છે તે ભરવા માટે પાછા જઈએ છે એમ કે પાછી છેલ્લી ચાર પાંચ વળવાથી છે મેચની ભારતની બોલિંગ છે તેટલી મેચ જો આમ બાકી એ નવરાત્રી ચાલુ છે જોઈ શકો છો અમણી સાહી લે તો જવું છે થોડા હતી બતાવું માં કેવો માહોલ થઈ ગયો મારે યાર ચડ્ડો થયેલો છે હું નવરાત્રીમાં જવું છું અત્યારે નાઇક છો આવી છે જોવો અત્યારે એ કુછ બચ્ચા આ ગયા બીચ મેં મિલ ગયા મેળકો ઓર અભી ભાઈ નવરાત્રી થતા રૂપ જાઈએ કોઈ ચાલે

અંધારામાં ભૂઈ જોઉં કે સો હેડ બે બોલા છે હું એ ઉપર ગમે ત્યાં લીધી હે કા હે માં

ચલો ભાઈ વાર સાત બાજ નો ગાજ ગાજ કરે છે અને વીજળી ખાય છે અને કોમ પતી ગયું છે એટલે અમે ઘેર જવા માટે ક્રિકેટ છે પાછા અહિયાં જો અંધારા માં થોડી લાઈટ અગાડી પાડી પડે છે પછી હેડવું પડે છે ચમક અગાડી અંધારું છે બાકી તો બે લેલ્લાઓ જવું છે તે પાછળ પાછળ હેડું ચૂંટું ગાલી જો પારી બાકી તો કાટ કાટ થાય છે અને જર જર થાય છે અને વીજળી પમ થાય છે જાણે વિડીયો ચાલુ કરતા ને વીજળી નહીં થાય છે એમ કે ભાઈ કોક આપણે હોય જેવું એવું નવી વિધાન છે અને આપણું કરમ છે અને એમની એ ગાડું આવી ગયું ચલો લઈને કરીએ છીએ ગેર અમારી નવરાત્રી માં જઈએ મેચ જોવા જઈએ ખબર નહીં પછી અમે ઈટનો વિડીયો બન્યો હે હોમ ઈટનો ગાડું પડ્યું સમકો સોટા આયા સમકો કાદેવ થયો કીક મરાય છે પણ ચાલુ થતી નહીં

चट्टा पह कर आऊ मैं चट्टा चट्टा पहुँ घूम रहा हूँ यही तो चट्टा कर पहरात्रि में में जाऊँ या ना जाऊँ वही सोच रहा हूँ मैं तो इधर भाई सोटे आ रहे हैं तब भी हम हमारे गाँव की नवरात्रि में जा रहे हैं तो चलो भाई सीधे भाई नवरात्रि में जाते हैं और फिर मिलते हैं वहाँ भाई नवरात्रि में तो भाई सब बारिश आ गई लेकिन भाई मैच शुरू हुए मुझे याद है आई ब्रेक खत्म हुआ होगा तो चलो भाई जल्दी से घर पे जाते आप सबको भाई धमाका देखा हुआ मतलब एक अद्भुत चीज बताता तो भाई भाई पूरा काम नवरात्रि में बारिश सब कुछ खत्म भाई इंडिया पाकिस्तान का मैच था मुझे लगा इनिंग ब्रेक खत्म हुआ होगा तो चलो जल्दी से चलते इधर आए तो भाई इकतीस रन पे तीन विकेट गिर गया मैं एक प्रेडिक्शन लेने वाला था कि भाई अभिषेक शर्मा फ्लॉप होगा लेकिन ये आउट से पहले वो आउट हो गए और एक प्रेडिक्शन गिर फिर मारेगा लेकिन मैं मेरा पहले वो भी आउट हो गया तो एक सही हुआ एक गलत हुआ बाकी तो बस लास्ट में एक ही चीज चाहिए मेरे को बस इंडिया जीत जाए बाकी तो बस मजे ही नहीं है बाकी भाई पाकिस्तान ने शुरुआत तो अच्छी थी लेकिन कोई नहीं ऐसी टक्कर होनी चाहिए कोई तो मैच जीतने में मजा आएगा अब इधर से मैच जीतेगा तो लगेगा कि नहीं भाई भारत ने मैच जीता है लेकिन भाई पहले ही सही जीत जा रही तो मजा नहीं आता अब संजू आके फिफ्टी मारे तो मजा है ना नीचे रिंकू सिंह आज पहली बार मौका मिला वो आके अच्छी मैच फिनिश कर दे मजा ही आ जाए और हाँ और एक बात की कि भाई मैंने बोला था शुरुआत में भाई कुलदीप यादव एंड जसप्रीत बुमराह जसप्रीतरा भाई मेन विकेट टेकर रहेंगे आज इंडिया के लिए उन्होंने कुलदीप ने चार विकेट लिए एंड जसप्रीत बुमराह ने मुझे पता नहीं कितने लिए क्योंकि भाई मैं धमाल में तब से इधर उधर भाग रहा था लेकिन भाई उसने भी दो तीन तो लिए ही है मैंने दो तो लिए कम से कम मुझे जहां तक पता है तो वो प्रेडिक्शन भी सही हुआ बस गिल वाला ही गलत हुआ इधर और भाई मुझे जहां तक लगता है ना मैच भी देखकर मुझे लगता है भाई रिंकू सिंह कमाल करेगा ये देखो भाई मैं जैसे ही बात किया तुरंत भाई, भाई। लेट बैठ कर बैठ चुका था तो भाई जो रिंकू सिंह को भाई मौका मिल गया है ना मैच फिनिश करने का तो भाई कमाल कर सकता है वो आज बहुत ही मस्त मौका है उसके लिए आज भाई पूरी दुनिया बोल रही थी अभिषेक आउट होगा तो भाई टीम इंडिया कुछ नहीं कर पाएगा और ये सब सोशल मीडिया पे चल रहा था लेकिन आज मैंने सोचा था भाई अभिषेक जल्दी आउट हो और भाई नीचे वाले प्लेयर आके मैच जीता है और सेम सिचुएशन हो चुकी है और सब नीचे वाले को भाई अच्छे से मैच फिनिश करना है ये शायन शाह आफरी गया और दूसरा बॉलर आया अभी तिलक वर्मा एंड संजू सैनसम दोनों बैटिंग कर रहे है भाई तिलक वर्मा क्या सीट सराया अभी भाई रुक जाओ रिप्लाई में दिखाता सं� हूँ आप सबको भाई ये देखो डग आउट बैठे हुए सब इंडियन प्लेयर और भाई अद्भुत मार दिया भाई उससे पहले फोर मारा और उसके बाद भाई बैट टू बैट दो बाउंड्री आ चुकी है ये तो देखो भाई इस प्रकार से कुछ सीट्स मारी बोते मीटर और भाई मजा आ गया भाई आज का वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो भाई अभी पार्ट टू के अंदर सीधा मिलता है ठीक है तब ले आप सबको आज का वीडियो अच्छा लगा पार्ट वन तो वीडियो को लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो बाकी तो चलो भाई पार्ट टू के अंदर भाई धमाका लेके मिलेंगे इंडिया की टीम की विनिंग टाइम व्हाट्सअप को देख कर